इसका एस उड़ गया है। अरे ब्लैक करवा रखा, मैं कह रहा हूँ उड़ ही गया। ब्लैक एस, ये क्यों ब्लैक करवाया। ये गाड़ी आई है हमारे पास स्विफ्ट। कस्टमर की कंप्लेंट है कि इसमें ब्रेकों से आवाज़ आ रही है, ब्रेक नॉइस। तो मिस्त्री से पूछते हैं भी क्या दिक्कत है इसमें, क्यों आ रही है आवाज़। इसलिए आवाज़ आ रही है, ये देखो ब्रेक डिस्क इसकी हमने खोला है तो ये ब्रेक डिस्क देखो लाइनें आ गई है, कट गई है। ये किस कारण कटी है, ये जो पैड है ये लोकल डलवा रखा है। ये जो हार्ड है मेटल इसमें ज़्यादा रहता है। ओरिजिनल वाले भी दिखाएं अभी। ओरिजिनल वाले दिखाओ। ये देखो ये इस कारण चूँ चूँ करता है, मेटल ज़्यादा रहता है। जो ओरिजिनल होता है उसमें बुरादा ज़्यादा रहता है, मेटल कम रहता है, इसलिए वो पकड़ ज़्यादा करता है और घिसता ज़्यादा है, और ये कम घिसता है, इसीलिए इसने ब्रेक डिस्क भी घिसा दी। हाँ, डिस्क काट देता है। चलिए और ओरिजिनल दिखाइए, ओरिजिनल कहाँ है। ये आ गए ओरिजिनल, दिख ना रहे, नंबर ही ना आ रहे इनके। ये तो मत बोलो इसमें। खोलियो। ये देखो, ये चीज़ देखो इसके अंदर, ये देखो ये ओरिजिनल है और ये लोकल है। ये लोकल की इसमें TVS ग्रिलिंग, ये निकाल दिया ऊपर का, निकाल लिया। ये है ओरिजिनल मारुति सुजुकी के। बाउंड्री है, मेरे को लग रहा है बाउंड्री है। ये है डुप्लीकेट।